शिलाई में 2 दिन तक हुई बारिश और ओलावृष्टि ने किसानों की चिंता को बढ़ा दिया है। बारिश की वजह से जहां किसानों की पकी पकाई फसल खराब हो गई है, तो शिलाई क्षेत्र के पहाड़ी इलाकों की बात करें तो बारिश से जहां एक तरफ लकड़ी का पूरा मकान क्षतिग्रस्त हो गया था, एक दुकान में शॉर्ट सर्किट होने से दुकान का लाखों का नुकसान हुआ। और अगर बात किसानों की करें तो फसलों को भी काफी नुकसान पहुंचा। गेहूं की तैयार होने वाली फसल बिल्कुल मुरझा गई है। एसडीएम का कहना है किसानों का जो भी नुकसान हुआ है उसे पूरा करने का आश्वासन प्रशासन ने दिया है।